अच्छा, खांसी ना दो किस्म की होती है, एक बलगमी खांसी होती है और एक खुश्क खांसी होती है। बात फिर वही है, हमने जैसे वीडियो बनाई है पहले कि हमने खांसी की वजह देखनी है। ये जो क्वेश्चन पूछा गया है ना कि फ़ायदा नहीं देता अक्सर सिरप, तो इस पे हम वीडियो बना चुके हैं कि खांसी का शरबत क्यों फ़ायदा नहीं देता, क्योंकि हमने अंदर वाली जो बीमारी है उसको ट्रीट करना है। बहरहाल एग्जांपल के लिए मैं यहाँ बता देता हूँ, ये 3 किस्म के शरबत इस्तेमाल होते हैं आजकल मार्केट में, ये है और एक ये है। ये जो हाइड्रोलिन डीएम है या कोरेक्स डी हो गया, या फिर आपके पास आ गए क्या कहते हैं रेल्टस डीएम, ये है खांसी रोकने वाले। और जो सिंपल हाइड्रोलिन है, एसी फाइल हो गया, जो इस तरह के शरबत हैं, ये हैं बलगम को निकालने वाले। और ये जो आईवी लीफ हैं, ये एक्चुअली सूदिंग इफेक्ट देते हैं। इनके साइड इफेक्ट ज़रा कम होते हैं, क्योंकि जो बलगम निकालने वाले शरबत है ना, ये जो हाइड्रोलिन है, इसके अंदर हम पढ़े ना तो इसके अंदर अमाइनोफाइलिन होता है। अमाइनोफाइलिन दिल की धड़कन तेज़ करता है और हाथ कांपते हैं, तो दिल के मरीज़ इसको उनको बिल्कुल मना होता है ये वाला शरबत कि वो ना लें। और इस तरह की ना चीज़ें देखनी पड़ती हैं। ये इतना आसान क्वेश्चन नहीं है कि हम कौन सा शरबत किस में इस्तेमाल करें। इसका बेहतर यही होता है कि डॉक्टर आपको ज़्यादा बेहतर मशवरा दे कि जो शरबत इस्तेमाल करना है आप हमेशा डॉक्टर के मशवरे से इस्तेमाल करें। उम्मीद है कि ये जवाब काफ़ी होगा इस सवाल के बारे में।